देखो मम्मा मैं क्या लेके आई हूँ। हाँ मायरा ये तो बहुत छोटा है बेटा, इसको इसकी मम्मा के पास छोड़ाओ। नहीं मम्मा मैं इसको हमेशा अपने पास रखूंगी। देखो रो रहा है मायरा, इसको भूख आई है, प्लीज छोड़ाओ इसे। नहीं नहीं नहीं। हमारा छोड़ के आओ वरना आपकी पिटाई होगी। ठीक है मम्मा मैं जा। तुम भी आ जाओगे यूट्यूब पे। यूट्यूब देखती हो तुम? यूट्यूब देखती हो? हैं?